सियावर रामचंद्र की जय। अस विवेक जब दे विधाता, तब तज दोष गुनाई मनुगाराता। काल सुभाव करम बरियाई, भले प्रकृति बस चुकई भलाई। सो सुधारि हरिजन जीने, बलि दुख दोष विमल जसु देहि। खलौ करहि भले पाई सुसंगु, मिटई न मलिन सुभाव भंगु। लखी सुवेश जग वांचक जेऊ, भेष प्रताप पूजियहि तेऊ। उबरहि अंत न होई निबाहु, काल ने निज मिरावन राहु। कियहु कुबेशु साधु सन्मानु, जिन जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। गगन चढ़ाई रज पवन परसंगा, कीचई मिलई नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनि गारी। धूम कुसंगति कारिख होई, लखिय पुराण मंजु मसी सोई। सोई जलयन लयनिल संघाता, होई जल दे जग जीवन दाता। विधाता जब इस प्रकार का विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। जो ठग है उन्हें भी अच्छा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत उनका कपट नहीं मिलता, जैसे काल में रावण और राहु का हाल हुआ। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का समान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। पवन के संग में धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट, पाई कुजोग सुजोग। होहि कुवास्तु सुवास्तु जग, लखहि सुलक्षण लोग। सियावर रामचंद्र की जय।
संपर्कासे तम पाख दुहु नाम भेद विधि क्यों ससि सो सके पोसके समझी जग जस अप जस दीन सियावर रामचंद्र की जय। जय चेतन जग जीव जत सकल राम मैं जान बंदौ सबके पर कमल सदा जोर जुग पान सियावर रामचंद्र की जय। देव धनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व बंदौ किन्नर रजनी चर कृपा करहु अब सर्व सियावर रामचंद्र की जय। ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र वे सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही सब बात को जान पाते हैं। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को घटाने वाला समझकर जगत में एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव है सबको राम में जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पृथ्वी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभवासी सिया राम मैं सब जग जानी करऊं प्रणाम जोरी जुग पानी। जानी कृपा कर क्यों कर मोह सब मिल करऊं छाड़ी छल छोहू निज बुद्धि बल भरोसी मोह गाही ताते विनय करऊं सब पाही करन चाहूं रघुपति गुण गाहा लघुमति मोरी चरित अबुगाहा सूझ नहीं कहूं अंग पाऊ मन मति रोक मनोरथ राऊ मति अति नीचे ऊंची रुचि आछी चाहिए अमीय जग जुरई न छाछी छनियहि सज्जन मोरी बिठाई सुनियहि बाल बचन मन लाही जो बालक कहतो तरी बाता सुनई मुदित मन पितु अरु माता हसियहि कूर कुटिल कुविचारी जे पर दूषण भूषण धारी निज कवित के लागन नीका सरस हो अथवा अति फीका जे पर भनित सुनत हरि साहू ते बर पुरुष बहुत जग नाही जग बहु नर सर सरी समुभाई जे निज बाड़ी बढ़ई जल पाई सज्जन सुकृत सिंधु सब कोई देखी पूरबी दुबार जोई। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीता राममय जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है,
इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पारने की है, पर जगत में झूलती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को भी भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे रसीली हो या अत्यंत फीकी। अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपना ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरे का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोटे अभिलाषु बड़ा, करऊं एक विश्वास, परिहरि सुख सुनि सुजन सब, खल करहि उपहास, सियावर रामचंद्र की जय। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और दुष्ट हंसी उड़ाएंगे।